ज़िंदगी में कुछ लम्हे हमेशा के लिए यादगार हो जाते हैं। इन्हीं लम्हों को और खूबसूरत बनाने के लिए आपका साथ भी ज़रूरी था डियर व्यूअर्स। इसलिए मैंने अपने सफ़र की ये एक वीडियो बनाई है जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपनों के साथ, ताकि वो भी ऐसे सफ़र से का मज़ा उठा सके, सफ़र से लुत्फ़अंदोज़ हो सके। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। ये खूबसूरत नज़ारे, इन नज़ारों में छुपी हुई है हमारी ज़िंदगी, जिसमें पेड़ पौधे भी हैं, खेत भी हैं, जिन खेतों से हमें अनाज मिलता है, जिन पेड़ों से हमें फल और लकड़ियाँ मिलती हैं। तो यही तो है खूबसूरत नेचर की शान। इनकी हिफाजत करना हमारा फ़र्ज़ है और इनको शेयर करना वो भी हमारा फ़र्ज़ है, ताकि दूसरे भी इनसे लुत्फ़ उठा सकें, इनको देख के अच्छा लगे। इसलिए ही मैं ये वीडियो आपके लिए बना रही हूँ। अगर आपका साथ रहेगा तो ऐसे ही खूबसूरत और भी वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा। और आपका भी कोई ऐसा सफ़र हो उसके बारे में भी हमें ज़रूर बताइएगा जो आपने किया हो। मैं तो बहुत दिनों के बाद ट्रेन में बैठी हूँ। पहले मैं ये सफ़र बहुत ज़्यादा किया करती थी, बट अब कम हो गया है। तो अभी जा रही हूँ अपनी फैमिली के साथ, तो आपके साथ भी इसको शेयर कर दिया मैंने। देखिए खेत ये सब कितने खूबसूरत लगते हैं। चलिए तो अल्लाह हाफ़िज़, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए।